हेलो फ्रेंज, वेलकम बग तो माई चैनल फैशन फोकस आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी हैवी अम्प्रोइट्री वाले प्लाजो सूट और शरारा गरारा के कुछ नए और सुन्दर से डेसाइन जिन्हें आप किसी खास पार्टी फंक्शन या फैस्टिवल पर पहन कर स्टाइलिश और सुन्दर लुग में दिख सकती है इस तरह की ड्रेसे फैशन की दुनिया में काफी ज़ादा ट्रेंड में है शरारा गरारा ड्रेस एतनिक लुक के लिए एक परफेक्ट ड्रेस है और ये ड्रेस काफी ज़ादा कमफर्डेबल ड्रेस भी है जिन्हें वेर करके आप रिलेक्स भी फील कर सकती है अगर आप आने वाले शादी फंक्शन और फैस्टिवल में सूट, साड़ी, लहंगा या स्कर्ट नहीं पहनना चाहती और आप कुछ अलग सा ट्राइ करना चाहती है तो आप अपने लिए इस तरह की ड्रेसे बना सकती है शादी के फंक्शन में और फैस्टिवल में सुन्दर और स्टाइलिश देखने के लिए वैसे तो लड़कियों के पास कई सारे आप्शन होते हैं लेकिन आजकल इंट्रेसेस का काफी जदा ट्रेंड है क्योंकि यह dresses देखने में बहुत सादा सुन्दर लगती है और आजकल की celebrities भी party function, wedding function या festival पर इस तरह की dresses पहनना ही पसंद करती है तो अगर आप भी अपनी लिए इस तरह की trending और stylish से dress बनाने की बारे में सोच रही है तो आप हमारी इस video से design का idea ले सकती है इस video में आपको different type के design दिखाने की खोशिश की है जो different fabric और different color combination के साथ है I hope आपको यह design पसंद आए और इन design से आपको काफ़ी अच्छे ideas मिले Ladies और girls अपनी dress को attractive और stylish बनाने के लिए नए नए design की दलाश करती है ताकि वो fashion में update रह सके अगर आप इन नए design की dress पहनना पसंद करती है तो यह video आपको बहुत ज़ादा help करेगी शरारा गरारा dress में color का selection भी काफ़ी ज़ादा important होता है आप single color की dress भी बना सकती है या color contrast के साथ भी बना सकती है इन dresses को पहन कर आप काफ़ी ज़ादा stylish और royal look में नज़र आएंगी इस video की design अगर आपको पसंद आई या इन design से आपको थोड़ी भी help मिले तो इस video को like जरूर करें और साथ ही अपनी family और friends के साथ share भी जरूर करें dresses से related और videos को देखने के लिए आप हमारे इस channel को subscribe भी जरूर कर लें ताकि आने वाली video का notification आपको मिलता रहे